नमस्कार जय जगन्नाथ सांग माने मो चैनल को आपण मानक स्वागत करुच्ची मु सरोजिनी। आज आपण मानक जोठी नहीं जाऊँगी से हूँ आम ओडिशार स्वर्ग कहले चले। कहीं कहीं तो आपको ओडिशार भात हांडी मध्य कहती। जोठी खरा भिजा मेघ आउ मेघ भिजा खरा हुए आउ जोठी कुड़ू कुड़ू नादरे झरणा माने बोही जाती दूर को बहु दूर को आउ बहु दूर को। मु जो कथा कहवाक चाहूँगी आपण मैंने अनुमान कर सारे। हाँ, कोरापुट और मालकानगिरी सीमार थिबा माछकुंड नदी पाखु 175 मीटर उच्चरू पतित होइछि एई झरणा। एई झरणाटीर ना हेउछि डुडुमा। आज्ञा हाँ, यह दुदुमा मध्य कह जाए कारण धारर द्रुतगति पानीर श्वेत रंग आउ धूली धुआं को लेकिन समस्ते यह डुडुमा बोली कहउचंती। यह केवल पर्यटन रे नुह हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रकल्प मध्य पाई फेमस। झरणा चारिपाशे आपण देखिबे आदिवासी मानकर संस्कृतिर चमक नृत्य संगीत और पारंपरिक जीवनशैली जेमिति सोपान प्रणाली रे चाष प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप फॉलो करी से माने चाष करती एई पहाड़ मानकरे। तेणु सांग माने प्रकृतिर मायाजाल को निज चक्षुरे देखा इच्छा करथिले एथरक डुडुमा निश्चिंत जाई बुली आसंतु। कोरापुट टाउन टू प्राय 70 किमी जाई आपण ट्राइबल विलेज डेन्स फॉरेस्ट एवं पार्वतीय पथरे अटकी पहुँचे डुडुमा झरणा पासरे। डुडुमा को पाखरु देखा आमको सतर्कता अवलंबन करने को पड़ो। पथ अल्प डेंजरियस किंतु थ्रिल अमेजिंग। फोटोग्राफी लवर्स ट्रैकिंग एठारे हेवन फील करेंगे। यही ट्रिप कंप्लीट हुए डेली वीकली मार्केट देखा बिना। एठारे ट्राइबल कम्युनिटीज ट्रेडिशनल ड्रेस हैंडमेड ऑर्नामेंट लोकल ड्रिंक जहाँ को आमे हांडिया मध्य कहू फूड सहित ट्राइबल लाइफ एक्सपीरियंस करने को यही मार्केट टी मस्ट विजिट करेंगे। डुडुमा जीवार बेस्ट टाइम अक्टोबर रु फेब्रुआरी। मॉनसून टाइम रे गले झरणा फुल फ्लो दे थाए किंतु रोड स्लीपरी होबारु सावधान रहिबे। भारी कंफर्टेबल शूज वाटर बॉटल एवं कैमरा नेबा को जमारू भी भूलिबेनी। नेचर लवर मानक पई डुडुमा लाइफ टाइम मेमोरी होई रहिबो। तेणु सांग माने डुडुमा वाटरफॉल ब्लॉग टी केमती लागिला निश्चिंत कमेंट करी जणाइबे। वीडियो टी को लाइक करंतु शेयर करंतु चैनल को सब्सक्राइब करने को जमारू भूलिबेनी। आसंता एपिसोड रे आमे नै जो ओडिसा रो आउ गोटे सुंदर ट्रैवल स्टोरी को तो कोळ जाई मते विदाई दियंतु। थैंक यू। Thank you.